अजीबो गरीब काम दिते जा रहे हैं। सो इस करके आपां इकट्ठे होइए, इकट्ठे हो के चलिए, जो एसोसिएशन कहती है वो करो, तुसी हमेशा कामयाब होगे। बैंक में उल्लू बोल देंगे, मोदी सरकार है।
ਨੈਸ਼ਨਲਾਈਜੇਸ਼ਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜਾ ਕੌਮੀ ਖੇਤਰ ਆਉਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬੈਂਕਿੰਗ ਸੁਵਿਧਾਵਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹਰ ਖੇਤਰ ਤੇ ਪਹੁੰਚਣੀਆਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀਆਂ ਔਰ ਅੱਜ 1 ਲੱਖ ਤੋਂ ਵੱਧ ਬੈਂਕ ਬਰਾਂਚਾਂ ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਬੈਂਕਿੰਗ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸੇਵਾਵਾਂ ਹੈ ਉਹ ਪਿੰਡ ਪਿੰਡ ਪਹੁੰਚ ਗਈਆਂ। ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਜੋ ਸੇਵਾ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਜਨਤਾ ਦੇ ਖਾਤੇ ਖੋਲ੍ਹੇ ਮੋਦੀ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਖੋਲ੍ਹੇ, ਇਹ ਖੋਲ੍ਹੇ ਬੈਂਕ ਮੁਲਾਜ਼ਮਾਂ ਨੇ, ਸਰਕਾਰੀ ਬੈਂਕਾਂ ਨੇ, ਜਦਕਿ 10 ਕਰੋੜ ਦੇ ਕਰੀਬ ਖਾਤੇ ਖੋਲ੍ਹੇ ਗਏ ਅਤੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਬੈਂਕਾਂ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਨੇ 20 ਲੱਖ ਤੋਂ ਉੱਤੇ ਵੀ ਟੀਚਾ ਜਿਹੜਾ ਪਾਰ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਅੱਜ ਸਰਕਾਰੀ ਬੈਂਕਾਂ ਪਬਲਿਕ ਨੂੰ ਕਿੰਨੇ ਫਾਇਦੇ ਆ ਸਰਕਾਰੀ ਖੇਤਰ ਦੇ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਆਪਣਾ ਵੀ ਦੇਖ ਲਈਏ, ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਫੋਨ ਆਉਂਦਾ ਕਿ ਜੀ ਇਹ ਸਰਕਾਰੀ ਬੈਂਕ ਜਿਹੜੇ ਆ, ਕੋਈ ਕਹਿੰਦਾ ਬੈਂਕ ਆਫ ਬੜੌਦਾ, ਕੋਈ ਕਹਿੰਦਾ PNB, ਸੈਂਟਰਲ ਬੈਂਕ, ਕਿਹੜਾ ਜਿਹੜਾ ਨਿੱਜੀ ਜਾਏਗਾ ਅਜੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਾ। ਜਿਹੜੇ ਸਾਥੀ ਰੈਲੀ 'ਚ ਨਹੀਂ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਏ, ਜਿਹੜੇ ਸਾਥੀ ਅਜੇ ਵੀ ਘਰ ਬੈਠੇ ਅਵੇਸਲੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਰਿਲਾਈਜ਼ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਉਸ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਅੱਜ ਤੇਰਾ ਇੰਨਾ, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਇੰਨਾ ਵਧੀਆ ਬਾਈਪਾਰਟਾਈਟ ਸੈਟਲਮੈਂਟ ਆਇਆ ਬੈਂਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਇੰਨੀਆਂ ਅੱਛੀਆਂ ਤਨਖਾਹਾਂ ਹੋ ਗਈਆਂ, ਇੰਨਾ ਅੱਛਾ ਹਾਊਸ ਰੈਂਟ ਹੈ, LFC ਫੈਸਿਲਿਟੀ ਹੈ, ਮੈਡੀਕਲ ਫੈਸਿਲਿਟੀ ਹੈ, ਅੱਜ ਸਾਨੂੰ ਇੰਨੀਆਂ ਸੁਵਿਧਾਵਾਂ ਮਿਲੀਆਂ, ਨੌਕਰੀ ਕਰਨ ਦਾ ਮਜ਼ਾ ਹੁਣ ਆਇਆ, ਅਤੇ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਇਹਨੂੰ ਨਿੱਜੀ ਕਰਾਂਗੇ, ਨਿੱਜੀ ਕਰਨਗੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਹੋਏਗਾ ਕੀ? ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਅਗਰ ਤੇਰੀ 1 ਲੱਖ ਤਨਖਾਹ ਹੈ, ਨਿੱਜੀ ਖੇਤਰ 'ਚ ਜਾਏਗਾ ਤੇਰੀ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਤਨਖਾਹ। ਜਨਧਨ ਯੋਜਨਾਵਾਂ ਤੋਂ ਵੰਚਿਤ ਰੱਖਿਆ ਜਾਏਗਾ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਔਰ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪਾਲਿਸੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਅਡੋਪਟ ਕੀਤੀਆਂ, ਐਂਟੀ ਇੰਪਲਾਈ ਪਾਲਿਸੀਜ਼, ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜਾਣੂ ਕਰਵਾਓ, ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਲਹਿਰ ਚਲਾਓ ਤਾਂ ਕਿ ਲੋਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮਰਥਨ ਦੇਣ, ਔਰ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਮਨਸੂਬੇ 'ਚ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋ ਸਕੀਏ। ਔਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਪਤਾ ਹੈ ਸਾਥੀਓ ਕਿ ਇੱਕ ਨਾਰਾ ਬੜਾ ਬੁਲੰਦ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਹਮ ਜੀਤੇ ਥੇ ਆਗੇ ਵੀ ਹਮ ਜੀਤੇਂਗੇ, ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਹਮ ਜੀਤੇ ਥੇ ਆਗੇ ਵੀ ਹਮ ਜੀਤੇਂਗੇ, ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਹਮ ਜੀਤੇ ਥੇ ਆਗੇ ਵੀ ਹਮ ਜੀਤੇਂਗੇ। ਇਸੇ ਹੀ ਬੁਲੰਦ ਨਾਰੇ ਨਾਲ ਸਾਥੀਓ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਆਵਾਜ਼ ਨੂੰ ਆਰਾਮ ਦਿੰਦਾ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਯੂਨਾਈਟਿਡ ਫੋਰਮ ਆਫ ਬੈਂਕ ਇੰਪਲਾਈ ਯੂਨੀਅਨ ਦੇ ਬੈਨਰ ਥੱਲੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਜਲੰਧਰ ਯੂਨਿਟ ਦੇ ਨੇਤਾਗਣ ਸਾਥੀਓ, ਸਾਹਮਣੇ ਬੈਠੇ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਵੱਖ ਵੱਖ ਬੈਂਕਾਂ 'ਚੋਂ ਆਏ ਕਾਮਰੇਡ ਸਾਥੀਓ, ਲੇਡੀਜ਼ ਕਾਮਰੇਡ ਸਾਥੀਓ, ਔਰ ਉਹ ਸਾਥੀ ਸਾਡੇ ਜਲੰਧਰ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਬਾਹਰ ਸਟੇਸ਼ਨ 'ਤੇ ਪੋਸਟਡ ਨੇ, ਅੱਜ ਉਹ ਵੀ ਇੱਥੇ ਆਏ ਨੇ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਸ ਸਕਸੈਸਫੁਲ ਰੋਸ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਵਧਾਈ। ਸਾਥੀਓ, ਸੀਨੀਅਰ ਆਗੂ ਕਾਮਰੇਡ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਲਾਲ ਜੀ ਦੱਸ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਇਹ ਹੜਤਾਲ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਕਿਉਂ ਹੋਈ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਜਾਵਾਂਗਾ ਡਿਟੇਲ 'ਚ, ਸ਼ੋਰਟ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿ ਸਾਨੂੰ 2-2 ਦਿਨ ਦੀ ਹੜਤਾਲ ਕਰਕੇ ਤਨਖਾਹਾਂ ਕਟਾਉਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਕਿਉਂ ਹੋਈ, ਕਿਉਂ? ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੀ ਹੋਂਦ ਖਤਰੇ 'ਚ ਆ ਗਈ, ਸਾਡਾ ਵਜੂਦ ਖਤਰੇ 'ਚ ਪੈ ਗਿਆ, ਸਾਡੀ ਐਗਜ਼ਿਸਟੈਂਸ ਹਿੱਲ ਗਈ। ਗੌਰਮੈਂਟ ਨੇ ਫੈਸਲਾ ਕਰ ਲਿਆ ਕਿ ਬੈਂਕਾਂ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਕਰਨੀਆਂ। ਅੱਜ ਕੁਛ ਬੈਂਕਾਂ ਸੋਚਦੀਆਂ ਕਿ ਸਾਡਾ ਨੰਬਰ ਨਹੀਂ ਲੱਗੇਗਾ। ਸਾਥੀਓ, ਉਹ ਭੁਲੇਖੇ 'ਚ ਨੇ, ਘੜੇ 'ਚੋਂ ਪਰਚੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਹਦੀ ਨਿਕਲਣੀ ਹੈ। ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਸਾਫ ਏਜੰਡਾ ਹੈ ਕਿ ਬੈਂਕਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਕਰਨਾ, ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਇੱਕ ਪੋਸਟ ਸਿਨੈਰੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲੋ ਕਿ ਜੇ ਬੈਂਕਾਂ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਹੋ ਗਈਆਂ, ਠੇਕੇਦਾਰੀ ਸਿਸਟਮ ਹੋ ਗਿਆ, ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਕੀ ਹਾਲਾਤ ਹੋਣਗੇ? ਕਿਆ ਸਾਡੀ ਵੇਜ ਰਿਵੀਜ਼ਨ ਹੋਏਗੀ? ਨਹੀਂ ਹੋਏਗੀ। ਸਾਡੀ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਟੈਕਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗੀ, ਸਾਡੀ ਜੌਬ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗੀ, ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਹੂਲਤਾਂ ਅਸੀਂ ਇਤਨੇ ਸੰਘਰਸ਼ ਕਰਕੇ
इतने बाइबल टाइट करके लई हैं वो भी खुशियां जानगियां। नाल दी नाल साथियो साडा आउण दा टाइम तो होवेगा पर जाण दा टाइम कोई नहीं होगा। उस प्राइवेट ठेकेदार की रहमो करम के उपर साडी नौकरी होएगी, साडा वजूद खतरे च होएगा, साडे परिवार खतरे च पै जाएंगे। अज देश की तरक्की दे विच साडे पब्लिक सैक्टर बैंकों का बहुत वड्डा योगदान है, चाहे वह ग्रीन रेवोल्यूशन है, चाहे वह चिट्टी क्रांति है, चाहे वह डीमोनीटाइजेशन है, चाहे वह जन धन का प्रोजैक्ट है। कामरेड साथी ने दसिया कि जन धन के प्रोजैक्ट के लैस दैन 2% खाते प्राइवेट बैंकों ने खोले है और 98% तो ज़्यादा खाते साड़िया बैंकों ने खोले है। डीमोनीटाइजेशन दे विच जो साडे लोगों ने जो तुसी कम करके दिखाया गवर्नमेंट ने उन्होंने शलाघा योग्यता किया, पर दूसरे पासे सानू साडी होंद नू खत्म करन दे विच सरकार दा एजेंडा साफ हो गया। सो साथियो अगर अज असी एक दे नाल इतिहास दसदा है, कुछ पुराने साथी बैठे ने, जिदा जिदा असी इकट्ठे होए हैं, जिन्निया बाइबल टाइट दियां जंगा जीतियां, जो अज असी वेज रिवीजन का आनंद माण रहे हैं, ये सारा एक हो के असी लड़ाइया लड़ियाँ तो असी इस मुकाम ते पहुँचे हैं। तो दोस्तों मेरी गल एक ध्यान दे नाल सुन लो, अगर अज असी इकट्ठे हो के ना चले तो साडा वजूद खतरे च हो जाएगा। तो साडी तकीद है ये यूनाइटेड फोरम ऑल ओवर इंडिया का यूनाइटेड फोरम 9 यूनियन के बैनर के थले काम कर रहा, जिहड़ी भी ये कॉल आवे कामरेड अज सीधी जिहड़ी लड़ाई है साडी, असा क्यों लड़न जा रहे हैं प्राइवेटाइजेशन के खिलाफ है। असी पिछे बहुत वधिया बाइपार्टाइट लिया जिहड़ा कि साडा यूनाइटेड फोरम ऑफ बैंक यूनियन के झंडे थले 9 यूनियन ने सानू लै के दिता। अज जिहड़ी लड़ाई है साडी जॉब एंड जॉब सिक्योरिटी की लड़ाई है, साडी एग्जिस्टेंस की लड़ाई है। जो पहले बैंक च लगते होंगे सी ना पुराने बंदे तो लिखा जाता ही डेट ऑफ जॉइनिंग और डेट ऑफ रिटायरमेंट, अज सानू ये नहीं पता भी साडी डेट ऑफ रिटायरमेंट इतों ही आनी है या कितों होर आनी है या प्राइवेट वालिया ने कढ़ देना, कितने जाने की लोड़ नहीं। असी अज कंपेयर कर सकते हैं अपने प्राइवेट बैंकों के नाल ते साडे बैंकों के नाल जॉब्स बारे उन्हां दी की अज उत्थे तुसी देखिया जाए भी साडे इत्थे इन्ने ज़्यादा सब स्टाफ है, वार्ड स्टाफ है और नाल दी नाल जिहड़े है गार्ड्स है, पर प्राइवेट बैंकों तुसी कितें नहीं देखिया होना सारे कंट्रैक्चुअल है। इत्थे साडे बाइपार्टाइट दे अंदर सारे आंदे आ और रैगुलर इंप्लाई आ और जिन्हां दी डेट ऑफ रिटायरमेंट लिखी गई है, पर प्राइवेट दे विच ये चीज़ नहीं हैगी। कल उन्हां दी जॉब एंड जॉब सिक्योरिटी लई असीं लड़ रहे हैं, अपने अपने फैमिलीज़ लई लड़ रहे हैं। तो साथियों ये सरकार का जिहड़ा मुद्दा है वो खत्म करना ये पब्लिक सैक्टर तुसीं देखे ही है, पहले भी इदारियां ने सारा डिटेल च दस्सिया वी किस तरह पब्लिक सैक्टर नूं खत्म कर रहे हैं। उस तरह ही अज तुसीं देख लो कोई भी चीज़ हुंदी है, अगर कंपेयर करते हैं अं प्राइवेट बैंकों नाल जिन्हें भी छोटे आपां लोन दिंदे आ बहुत छोटे इन्हों या असी एजुकेशन लोन दिने या असी हाउसिंग लोन दिने बड़े घट रेट ऑफ इंट्रस्ट से जोड़े मार्जिनल फार्मरस है उन्होंने दिने अच सारे साढ़े नाल खड़े है। साड़ी जी यूनाइटेड फोरम ऑफ बैंक्स यूनियन 18 ट्रेड यूनियन ने लिख के साडे नाल सहमति जताई है और नाल दी नाल किसान यूनियन ने भी साड़ी इस स्ट्राइक में सपोर्ट किया। तो साथियों इस करके रिस्पैक्टेड प्रेजिडियम ऑन द डायस और अज दे दो दिन स्ट्राइक के अंदर सफल स्ट्राइक के अंदर पार्टीसपेट कर रहे सारे साथियों अपने वालों अपनी ऑर्गेनाइजेशन नॉर्दर्न जोन इंश्योरेंस सप्लाई एसोसीएशन वालों बहुत बहुत मुबारकबाद दिंदा। अज दी स्ट्राइक दे इशूज मेरे तो पहला बोलन वाले सारे स्पीकर्स ने दसिया कि किस ढंग दे नाल देश दी सरकार जिहदा इक्को एक एजेंडा वन बाय वन करके जिहड़े पब्लिक सैक्टर दे अदारे ने उन्हां दी होलसेल प्राइवेटाइजेशन करदियां होया
उन्हां नूं प्राइवेट हत्थां दे अंदर देण दी पॉलिसीज दे खिलाफ असीं अज स्ट्राइक दे उपर जा रहे हां। 15-16 दी बैंकां दी स्ट्राइक, 17 तरीक नूं जनरल इंश्योरेंस दी स्ट्राइक और 18 तरीक नूं लाइफ इंश्योरेंस कारपोरेशन दे एम्पलाई स्ट्राइक दे। वंदे मातरम, भारत माता की जय, भारत माता की जय। वंदे मातरम, यूएबीयू जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद, यूएबीयू जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद, आवर यूनिटी जिंदाबाद, आवर यूनिटी जिंदाबाद। बैठो प्लीज। माफी चाहना थानू कर सकता कुर्सी खड़े हो लई। संबंध से विराजमान यूएफबीयू के कन्वीनर कामदेव बदला जी और होर जिन्हें नेतागण बैठे है और तुसी सारे अलग अलग बैंक के उत्थे आए हो, सब तो पहले मैं तुहाडा बहुत बहुत धन्यवाद करदा कि तुसी कोरोना के बावजूद सरकारी गाइडलाइन के बावजूद तुसी इत्थे भारी तादाद इकट्ठे हुए हो। सब तो पहले मैं धन्यवाद देना चाहना स्टेट बैंक ऑफ इंडिया स्टाफ एसोसीएशन जिन्होंने इस सफल रैली नू आयोजन किया, जिहदा श्रेय दिनेश डोगरा जी, विनय डोगरा जी, सुनील कपूर जी, अतुल जी, सतीश सोढ़ी जी, अक्षय बेरी जी, इन्हां नू बहुत थैंक्स है इहदा कि इन्होंने बहुत वड्डी रैली आयोजित की। मैं प्रार्थना करता कि कल भी सारे इदां ही कटे होन ताकि ये जिहड़ी लहर बनी है असंतोष की डिससैटिस्फैक्शन की, ये मोदी साहब ने गलत काम शुरू करने की शुरुआत की है, इनू जवाब देना बहुत जरूरी है। तो साथियों, मेरे तो पहला बहुत वक्ता बोल के गए, उन्होंने प्राइवेटाइजेशन बारे बहुत कुछ दसिया, ये बैड इफेक्ट्स की है, मेरे ख्याल चंगा इफेक्ट तो कोई भी है नहीं। प्राइवेट का मतलब तुम समझते हो प्राइवेट, प्राइवेट हॉस्पिटल, प्राइवेट स्कूल, प्राइवेट इंस्टीट्यूशन, असी सारे भोगते हैं प्राइवेट नूं, प्राइवेट बैंकों नहीं भोगते हैं, क्योंकि इन्हां दे पिछे की हैगी आ, इन्हां दे पिछे कोई भी सेवा भाव नहीं हुंदा, सिर्फ अपना ही मतलब होंदा, अपने ही प्रॉफिट नूं वधाना, लुटना, लुट दा नाम है प्राइवेट। तुसीं सारे जानदे हो हॉस्पिटल जाते हो किन्ने पैसे लगते हैं, अज इंश्योरेंस कंपनियां अगर तुहाडा बीमा ना हो तो कोई शायद हॉस्पिटल च इलाज नहीं करा सकता। स्कूलों की लुट देख लो, करोना के साल साल स्कूल बंद पे फीसां लई जा रहे हैं, तो इस तरह ही जो सरकारी बैंक सेवा करते हैं, अज सरकारी बैंक कोई एक प्रवासी मजदूर भी आता अगर वो माड़ा बोलता तो ब्रांच मैनेजर उठ के उसके को जाता यार तू आया अब बैठ दस के गिला शिकायत तो दूर करा, लेकिन प्राइवेट बैंक सब कुछ नहीं होना, सब कुछ खत्म हो जाना। इस करके साथियों ये प्रण करो कि इसके खिलाफ लड़ाई जी है ये लंबी लड़ाई है, ये छोटी लड़ाई नहीं कि दो दिन स्ट्राइक तो बाद गवर्नमेंट ने चुकना। तुम देखिए किसान अंदोलन, मैं एक गल जरूर कहना चाहना कि किसान अंदोलन और साढ़े अंदोलन च बहुत फर्क है, सरकार नूं किसानों अंदोलन का इन्ना फर्क नहीं पिया। क्या तुम समझते हो बैंक बंद होने सरकार तो इफेक्ट नहीं पाएगा? साथियों, अगर इनडेफिनिट स्ट्राइक कॉल आई और हफ्ता या 10 दिन बैंक बंद होए, ये हिंदुस्तान की पूरी दुनिया हिल जाएगी। इसके याद रखो इस स्ट्राइक लई हमेशा तैयार रहना, क्योंकि अगे प्रोग्राम बड़े टफ आने हैं और तुहानू थ्रेट भी बहुत मिलने हैं भी तुसी अगर कल बैंक ना आए या तुसी बिना दसे छुट्टी लीती ये किता वो किता, कुछ नहीं होना, कोई बैड इफेक्ट नहीं आना, तुसी अपने निश्चय से कामयाब रहो और इस एजुकेशन नू कामयाब करना। आप अगर कोई भी थ्रेट तुहानू कोई दिंदा साढ़े किसी भी साथी ने तुम गल कर सकते हो, तुम्हें वो क्लैरिफिकेशन मिल जाएगी। साथियों मरना सारे ने है, सब ने मरना, मैं भी मरना, तुम मरना, इसलिए अपने इंस्टीट्यूशन लिए अपने देश लिए जरूर कुछ सोचो, दुनिया बारे सोच दो, असं इन्ना काम करते बैंक साढ़े अच्छ काम करते कब्जा करे मोदी
ये पिछले मंशा की है प्राइवेट करने की जरूरत की पी इन जो 1969 च राष्ट्रीयकरण बैंक का होया कि सोच के किया यही किया कि बैंक देश की तरक्की की जाऊगी और देश की तरक्की कितनी हो चुकी है अज फेल क्यों हो रहा फेल प्राइवेट हो रहा आज मेरे एल आई सी नेता जी ने दसिया की फेल होया है कोई सरकारी चीज़ फेल सारी ही प्राइवेट ही फेल हुई है और ये अगर प्राइवेट इतनी होंगे रहे तो यह मतलब क्यों ना देश सारा गुलाम हो जाना इस करके साथियों इस लड़ाई में आप जितना जितेंगे तो ही जो आप निश्चय करांगे डरना नहीं डरना छोड़ दो और एक मैं मेनू इशारा हो रहा एक बात करो एक इशारा मैं होर देना चाहना थानू लड़ाई ना दो प्रकार की लड़ाई होंगी है एक फिजिकल लड़ाई होंगी है और एक शब्दों की लड़ाई होंगी है जो लड़ाई होंगी ना उसकी पहचान की होंगी है फिजिकल लड़ाई तो पता लगता चपेड़ा पै रही है मुक्के पै रहे हैं लेकिन जो शब्दों की लड़ाई होंगी ना वो आवाज़ की लड़ाई होंगी है और असी लड़ाई कहीं लड़ रहे हैं असी आवाज़ की लड़ाई कर रहे हैं और आवाज़ किधर निकलती है जो इंसान गुस्से होता अपने आप में गुस्सा चढ़ा सीखो बहुत वड्डी ते विशाल अज की यह रैली आपां कीती है पहला तुहानूं सारयां नूं अज की इस कामयाब रैली के उत्ते मुबारकबाद है दो किनारे देने तो बाद मैं अपनी दो गल्लां करके अज धन्नवाद करन दी मेरी ड्यूटी लगी है मैं करके अपनी जिहड़ी है छुट्टी लै लेनी है पहला नारे लाउण तो मैं जिसले दे नारे लग रहे मैं देख रहा है कि जेड़े पहलियां 15 क लाइनां च बैठे इन्हां दीआं बैंकां नूं ज़्यादा खतरा है बेचारे उसले दे नारे लाई जा रहे हैं जेड़े पिछे बैठे है उन्हां नूं गल्लां तो वेल नहीं मिलिया मैनूं लगा उन्हां दीआं बैंकां नूं कोई खतरा नहीं जेड़ा मेरे सज्जे पासे दा डाइस सीगा उहदे पासों तां कदी कदी जिसले कैमरा उहनां वल हुंदा ही ओले बाहां खड़ियां करदे कि फोटो साडी जरूर आ जाए साथियों जे इदां दा हाल तरिया बैंकां प्राइवेट हो रही बैंकां प्राइवेटाइज हो जाणियां आ जो उहने तकिया उहने उह कर देणा लेकिन सच्चाई ये है कि जे तुसी खड़े रहे जे तुसी अड़े रहे जे तुसी लड़दे जाए जे तुसी खड़दे रहे तो यह चीज़ा जिहड़ियां प्रलोंग कीतियां जा सकदियां करदियां करदियां हो सकदा है कि तुहाडी यूनिटी तुहाडी स्ट्रेंथ जिहड़ी है तुहाडा एका जिहड़ा है तुहाडे मन की प्रवृत्ति जिहड़ी है तुहाडा जोश जिहड़ा है ये मजबूर कर दे कि 24 तक जांदा जांदा हो सकदा है देश दे विच्चों आप दी इहदा भोग पै जाए इहदा राज जिहड़ा खत्म हो जाए फिर हो सकता कि आप जरा ये चीज़ को आप जित सकीए लेकिन जगर तुसी एका ना दिखाया अगर तुसी यही अपना वेसलापन दिखाया अगर ये कैमरिया वास्ते तुसी इन्हीं का खाली कुर्सियां एंड दे विच रख दित्तियां ये कुर्सियां दी फोटो सवेरे लगनियां देख लो मीडिया दे विच तुसी हजारों की तादाद दे विच आए मीडिया ने तुहानू आउंदे भी तकिया सरकारी एजेंसियां ने तुहानू आउंदे भी तकिया लेकिन सरकारी एजेंसियां ने तुहानू जांदे भी तकिया कि तुसी किन्ने कु सीरीयस हो अपने मैटर दे प्रति तुसी किन्ने कु सीरीयस हो अपने मुद्दियां दे प्रति एक घंटा भी तुसी कुर्सियां ते बैठ नहीं सके ते कल नूं तुसी प्राइवेटाइजेशन की लड़ाई लड़ना चाहुंदे हो स्टेज दे उत्ते यह कहना मेरे लिए बड़ा सौखा है उच्ची नारा लाओ आपां दिल्ली आवाज़ पहुँचाउणी है कि 3 लाख किसानां दी बार्डर ते बैठियां दी आवाज़ अजे तक दिल्ली पहुँची है कि नहीं पहुँची है दसो नहीं पहुँचेगी तुहाडी आवाज़ इस हिसाब दे नाल लेकिन यह जिहड़ा आर्थिक खेत्र है आर्थिक खेत्र का 2 दिन भी जिहड़ा है जां 3 दिन भी जिहड़ा है जां 10 दिन भी जिहड़े है वह सरकार नूं इन्ना क मजबूर कर देणगे कि जिहड़ी सरकार है हथ ला ला के पछतावेगी कि इन्हां लोकां दे नाल मत्था असी कित्थों ला लिया लेकिन यह तां ही होवेगा जे तुसीं बैठे रहा करोगे जे तुसीं अपनियां गल्लां सुणोगे तां साथियों बाईपार्टाइट की तुसीं खुशी मना लई कि तुसीं अगला बाईपार्टाइट नहीं करना चाहुंदे तुसीं अपने जेबां दे विच पैसे पा लए कि अगलिया नौकरियां मिलने वाले बच्चों वास्ते तनखाह सुरक्षित नहीं करनिया चाहते कि यह बाईपार्टाइट जिहड़ा साडा होया इत्थे भोग पा देना चाहते हो कि इन्हां बच्चों के भविख के नाल खेडते हुए जिहड़े बच्चे अज भर्ती होए आ कल नूं इन्हां नूं हथ फड़ा के बस्ता घरां नूं भेज दे प्राइवेट सैक्टर कि तुसीं चाहते हो कि अपने बच्चों का भविख असीं बैंकों के विचों जिस वेले जाना इस हिसाब के नाल लिख के जाना कि कल नूं कोई बच्चा भर्ती ना हो सके तो जिहड़ा हो गया वह घर नूं जावे तो घट्टो घट अफसर की क्लास तो अज भी यही हंडा आ रही है लेकिन आने वाला समा यह है लाला कृष्ण लाल जी स्टेज तो कहते होंगे सके कि आने का समा होएगा जाने का समा उ होएगा जिस वेले 11 बजे कुत्ते भौंकिया करे फिर लोग क्या करे बैंक का इंपलाई घर जा रहा है साथियों मैं कुछ ज़्यादा इस करके तुहानू कहना चाहना गल्लां तुहानू भी पता प्राइवेट खेत्र के खतरे की है
ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਕਿ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਖੇਤਰ ਸਾਡਾ ਕਿੰਨਾ ਨੁਕਸਾਨ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਸਟੇਜ ਤੋਂ ਦੱਸਣ ਦੇ ਨਾਲ ਕਾਮਰੇਡ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਲਾਲ ਜੀ ਦੇ ਡੋਗਰਾ ਜੀ ਦੇ ਨਾਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਪੈਣਾ, ਲੇਕਿਨ ਸਾਥੀਓ ਫਰਕ ਕਿੱਥੇ ਪੈਣਾ ਕਿ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਤੁਸੀਂ ਆ ਕੇ ਇੱਥੇ ਹਾਜ਼ਰੀ ਭਰੀ, ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਨਾਅਰੇ ਲਾਏ, ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਜਗਾਇਆ, ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਆਪਣੇ ਸਾਥੀਆਂ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਆਪਣੀ ਆਵਾਜ਼ ਉਸ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਕੰਨਾਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਈ, ਅੱਜ ਦੇਸ਼ ਸਾਡੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦਾ ਸਾਰਾ ਮੀਡੀਆ ਤੁਹਾਡੇ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਸੀ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਲੇਕਿਨ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਤੁਸੀਂ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਹੋ ਕੇ ਖਿਸਕਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਉਸ ਵੇਲੇ ਇੰਝ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਇਹੀ ਫਿਕਰ ਪਿਆ ਕਿ 12 ਵਜੇ ਜਾ ਕੇ ਮੈਂ ਫਲਾਨਾ ਕੰਮ ਕਰਨਾ, 1 ਵਜੇ ਮੈਂ ਫਲਾਨਾ ਕੰਮ ਕਰਨਾ। ਸਾਥੀਓ ਸਿਰਫ ਅੱਜ ਮੈਂ ਇੰਨੀ ਕੁ ਗੱਲ ਕਹਿੰਦਾ ਹੋਇਆ, ਬਾਕੀ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਅਗਰ ਮੈਨੂੰ ਸਮਾਂ ਮਿਲਿਆ ਮੈਂ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਸ ਮੁੱਦੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਰੱਖਾਂਗਾ, ਲੇਕਿਨ ਅੱਜ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਆਪਣੇ ਸਾਥੀ ਆਉਣ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਉੱਠ ਕੇ ਜਾਣ ਲੱਗਣ ਉਹਦੀ ਬਾਂਹ ਫੜ ਲਓ, ਉਹਨੂੰ ਕਹੋ ਭਰਾ ਇਹ ਆਰਥਿਕ ਖੇਤਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਫੈਲੇ ਹੋਏ ਹਨੇਰੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਹ ਸਰਕਾਰ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਅੰਧਕਾਰ ਲਿਆ ਰਹੀ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਆਪਾਂ 2 ਦਿਨ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜਾ ਚਿਰਾਗ ਆਪਣੇ ਹੱਥਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫੜਿਆ ਇਹ ਰੋਸ਼ਨੀ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਇਹ ਰੋਸ਼ਨ ਜਿਹੜਾ ਚਿਰਾਗ ਹੈ ਕਰਨਾ ਆ, ਇਹ 2 ਦਿਨ ਦੀ ਹੜਤਾਲ ਉਹ ਚਿਰਾਗ ਸਮਝੋ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਆਰਥਿਕ ਖੇਤਰ ਦੇ ਫੈਲੇ ਹੋਏ ਹਨੇਰੇ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਰੋਸ਼ਨ ਕਰੇਗਾ। ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਨੂੰ ਰੋਸ਼ਨ ਕਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋ ਗਏ ਤਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸੁਰਜੀਤ ਪਾਤਰ ਦੀਆਂ ਲਾਈਨਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਾਦ ਆਉਣਗੀਆਂ, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਮੈਂ ਬੋਲਾਂਗਾ, ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਮੈਂ ਬੋਲਾਂਗਾ ਹਨੇਰੇ ਤੋਂ ਡਰ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ, ਇਹ ਬੋਲਾਂਗਾ ਤਾਂ ਹਨੇਰਾ ਜਰੇਗਾ, ਕਿਵੇਂ ਚੁੱਪ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਸ਼ਮਾਦਾਨ ਕੀ ਕਹਿਣਗੇ। ਸਾਥੀਓ ਕੁਝ ਕਹਿਣਾ ਸਿੱਖੋ, ਲੜਨਾ ਸਿੱਖੋ, ਇਸ ਜ਼ੁਲਮ ਦੇ ਅੱਗੇ ਖੜਨਾ ਸਿੱਖੋ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਤਸ਼ੱਦਦ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰ ਦੇਵੇਗਾ। ਇਹ ਨਾ ਸੋਚੋ ਕਿ ਬੈਂਕਾਂ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਹੋ ਰਹੀਆਂ, ਸਾਰੇ ਪਬਲਿਕ 3848 ਦੱਸ ਕੇ ਗਏ ਸੀ ਮੈਨੂੰ ਵੇਦ ਜੀ, 3848 ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ 18 ਪਬਲਿਕ ਸੈਕਟਰ ਜਾਂ 20 ਪਬਲਿਕ ਅਦਾਰੇ ਰੱਖਣ ਦਾ ਮਨ ਬਣਾਇਆ ਹੋਇਆ, ਬਾਕੀ ਤੁਸੀਂ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਇਹ ਖਰੀਦ ਲੈਣੇ। 3,50,000 ਕਰੋੜ ਕਿਸੇ ਦੀ ਕੀਮਤ ਲੱਗੇਗੀ, ਉਸ ਨੂੰ ਯੂਨਾਈਟਡ ਫਰੰਟ ਨੇ ਨਹੀਂ ਖਰੀਦ ਲੈਣਾ, ਉਹਨੂੰ ਅੰਬਾਨੀ ਅਦਾਨੀ ਨੇ ਖਰੀਦਣਾ ਆ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਬੈਂਕਾਂ ਦਾ NPA ਪੈਸਾ ਲੈ ਕੇ ਬਾਹਰਲੇ ਦੇਸ਼ਾਂ ਨੂੰ ਭੱਜ ਗਏ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੁੜ ਕੇ ਆ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਪੈਸੇ ਵਾਲੀਆਂ ਬੈਂਕਾਂ ਖਰੀਦ ਕੇ ਆਪਣੀਆਂ ਜੇਬਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾ ਲੈਣੀਆਂ, ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਸਕੋਗੇ ਕਿ ਉਹ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਭੱਜ ਗਏ ਆ। ਬਾਕੀ ਜਿੰਨਿਆਂ ਕਿ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕੀਤਾ ਮੈਨੂੰ ਸੁਣਨ ਵਾਸਤੇ, ਥੈਂਕ ਯੂ, ਤੁਸੀਂ ਕੁਰਸੀਆਂ 'ਤੇ ਬੈਠੇ ਰਹੇ, ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ। ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਬਾਕੀ ਦੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ, ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਫਿਰ 10 ਵਜੇ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋਣਾ, 10:30 ਵਜੇ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣੀ ਰੈਲੀ ਆਰੰਭ ਹੋ ਜਾਵੇਗੀ। ਮੈਂ ਯੂਨਾਈਟਡ ਫਰੰਟ ਦੇ ਸਾਰੇ ਨੇਤਾਵਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਕੈਡਰ ਨੂੰ ਹੋਰ ਆਵਾਜ਼ ਦਿਓ ਤਾਂ ਕਿ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਦੇ ਸਾਰੇ ਸਾਥੀ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ, ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਪੈਗਾਮ ਜਿਹੜੇ ਲੜਾਈ ਲੜੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਸੰਘਰਸ਼ ਕੀਤੇ ਜਾਂਦੇ ਆ ਉਸ ਵੇਲੇ ਮਸ਼ਾਲਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਦਿਖਾਈਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਜਾਂ ਜਿਹੜੇ ਝੰਡੇ ਉੱਪਰ ਕੀਤੇ ਦਿਖਾਏ ਜਾਂਦੇ ਆ ਜਾਂ ਮੁੱਠੀ ਬੰਦ ਜਿਹੜੇ ਨਾਅਰੇ ਲਗਾਏ ਜਾਂਦੇ ਸਿਰਫ ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਦਿਖਾਏ ਜਾਂਦੇ ਆ ਕਿ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਜੋਸ਼ ਵੀ ਹੈ, ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਹੋਸ਼ ਵੀ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਸ ਪੈਬਲਿਕ ਸੈਕਟਰ ਨੂੰ ਬਚਾਵਾਂਗੇ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਬਚਾ ਰਹੇ ਹੋਵਾਂਗੇ, ਦੇਸ਼ ਦੀ ਜਨਤਾ ਨੂੰ ਬਚਾ ਰਹੇ ਹੋਵਾਂਗੇ। ਮੈਂ 2 ਨਾਅਰੇ ਦਿਆਂਗਾ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਹਾਡਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਹੋਇਆ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਫਿਰ 10:30 ਵਜੇ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਇੱਥੇ ਉਡੀਕ ਕਰਾਂਗੇ। ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਤੋਂ ਵੀ ਡਬਲ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਣਾ ਤਾਂ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਇਹ ਮਨ ਬਣਾ ਕੇ ਆਉਣਾ ਕਿ 1 ਵਜੇ ਤੱਕ ਆਪਾਂ ਕੁਰਸੀਆਂ ਖਾਲੀ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ ਦੇਣੀਆਂ ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਬੈਠ ਕੇ ਆਪਣੇ ਨੇਤਾਵਾਂ ਦੀਆਂ ਉਹ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੂੰ